दोस्तों ये वीडियो इंडिया की है। हुआ कुछ यूं कि एक लड़का ट्रेन के ऊपर वाली सीट पर मजे से सो रहा था। ट्रेन अपनी पूरी रफ्तार में जा रही थी कि अचानक नींद में इस लड़के का हाथ ट्रेन के इमरजेंसी चेन पर जा पड़ा। उसने नादानी में इसे जोर से खींच दिया। फिर क्या था, ट्रेन झटके के साथ एक वीरान और घने जंगल में बीचों बीच रुक गई। दिन का वक्त था कि घने जंगल और अचानक ट्रेन का रुकना, सब मुसाफिर बुरी तरह डर गए थे। किसी को लगा कि ट्रेन पर डाकुओं ने हमला कर दिया तो कोई समझा कि चोर आ गए। पूरे 2 घंटे तक ट्रेन में खौफ का माहौल ठहरा रहा और सब अपनी जान और सामान की दुआएं मांग रहे थे। लेकिन जब ट्रेन के अमले ने और इस ड्राइवर ने आकर तलाशी ली तो पता चला कि कोई डाकू नहीं आए थे, बल्कि ऊपर वाली सीट पर सोए हुए इस भाई साहब ने नींद में चैन खींच दी थी और वो अब भी मजे से सो रहा था। सच तो ये है दोस्तों कि इसने पूरी ट्रेन रोक दी, लेकिन खुद की इसकी आंख नहीं खुली।